अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, क्या उम्मीद है तुम सारे खैरियत नाल हो। तो मैं भी खैरियत नाल हां ते तुसां देते पे हो सारे यूट्यूब ताल ब्लॉग ऑफिशियल। तो मैं दसर अब्बास ते अज दा व्लॉग शुरू कर रहे हैं। तसा मैं पे थ्रेशर लगी खड़िए ते कणक कन्ने दे वदन जहां पर मशीन ही चलती वधी है ते तुहां दिखे सू सारे रिव्यू देन किस तरह काम करे दे वदन ते इंशाल्लाह बड़ा मजा आती। ते अगर आज की सारी वीडियो तुहां पसंद आवे तो सारे चैनल नु सब्सक्राइब ते वीडियो नु लाइक कमेंट ते शेयर करे सो। ते आज मेरे नाल मैं पैन मेरा एक भाई है ते दू कज़न है वो थान दिखाने आए एक खलेन जी। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, तो सर पे यूट्यूब चैनल थाल बिलो ये हैं मेरे छोटे भाई मुजम्मिल ते छोटे कज़न वारिस बेग। ते अस सारे आज मैं पे आए उधर थ्रेशर लगी के लिए चापर वाला भूमि थाई ना तब के थ्रेशर ही थाई चली गई है। देते पे तो ट्रैक्टर आंदा पिए ये थ्रेशर चली गई है सारा थोड़ा जूम करके दिखाना पिया ते देते पे थ्रेशर लगी गई है। ये दूजा भूमि थाई ला के मैं तब के चापर मशीन उरे थोड़ी बड़े लगी गई है थाई ले दे भाई एक कुछ जोर है। पर मशीनरी जाते पहले तो थ्रेशर पे सारे रिव्यू दिखाए थे पर मशीनरी दिखाने पे कि कितना रेट बढ़ाई करी है तो कितना रांधा किया तो इस बंद कहने आए तो सारी के कितना धुआं देते कितनी माड़ियाँ बन सकती कितना एक टाइम लगते ये तो देते पे हो कि पर मशीन चलाई होते हैं तो कुछ ट्राली भरी दी देते हैं कितने मिनट कितनी ट्राली भरे दे तो कितना एक टाइम लग जाता एक ट्राली से इतना देते पे हो। पिछू डब्बा लगा हुआ देते कि कितनी माड़ियाँ का धुआं दे कितनी ट्रालियां कितनी माड़ियाँ बन गई हैं। मैंने ट्रालियां चेंज करने वजह तुहानू सीन दिखाने आए ते तुसां दिखाए दे ट्रालियां ठीक भरी।
ਜੇ ਅੱਜ ਦੀ ਸਾਰੀ ਵੀਡੀਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੜੀ ਪਸੰਦ ਆਈ ਹੋਤੀ ਜੇ ਅੱਜ ਦੀ ਸਾਰੀ ਵੀਡੀਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਸੰਦ ਆਈ ਹੈ ਤੇ ਸਾਰੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੇ ਸੋ ਤੇ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਲਾਈਕ ਕਮੈਂਟ ਤੇ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੇ ਸੋ ਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬਾਤ ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ ਨਵੀਂ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼।